नमस्कार दोस्तों, मैं विकास स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर प्रीवियस ईयर क्विज कॉन्टेस्ट में। जितना भी क्वेश्चन है ये सारा आरआरबी जेई का 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स। पहला क्वेश्चन है, सिली पॉइंट शब्द किस खेल से संबंधित है? आपको बताना है सिली पॉइंट शब्द किस खेल से संबंधित है। आपका समय शुरू होता है अब। पाँच सेकंड का समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है क्रिकेट। सिली पॉइंट शब्द क्रिकेट खेल से संबंधित है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में पहले टेस्ट मैच का आयोजन किस भारतीय क्रिकेट मैदान पर किया गया था? भारत में पहले टेस्ट मैच का आयोजन किस भारतीय क्रिकेट मैदान पर किया गया था? आपका समय शुरू होता है अब। समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है बॉम्बे जिमखाना। जी हाँ, सही उत्तर है बॉम्बे जिमखाना। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, वह कौन सा द्रव्य या पदार्थ है जिसके द्वारा ध्वनि संचारित होती है? वह कौन सा द्रव्य या पदार्थ है जिसके द्वारा ध्वनि संचारित होती है? आपका समय शुरू होता है अब। जी हाँ, समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है माध्यम। ध्वनि माध्यम के द्वारा ही संचारित होती है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है। ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है किससे? आपका समय शुरू होता है अब। समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है डेसिबल। ध्वनि प्रदूषण डेसिबल में मापा जाता है। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा अनुच्छेद मानव के दुर्व्यापार एवं बालाश्रम के प्रतिषेध से संबंधित है? कौन सा अनुच्छेद मानव के दुर्व्यापार एवं बालाश्रम के प्रतिषेध से संबंधित है? आपका समय शुरू होता है अब। समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है अनुच्छेद 23। मानव के दुर्व्यापार एवं बालाश्रम के प्रतिशत से अनुच्छेद 23 संबंधित है। अगला प्रश्न है, रक्त का कौन सा घटक ऑक्सीजन का परिवहन करता है? रक्त का कौन सा घटक ऑक्सीजन का परिवहन करता है? आपका समय शुरू होता है अब। समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है आरबीसी। जी हाँ, आरबीसी वो घटक है जो ऑक्सीजन का परिवहन करता है रक्त में। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, पदार्थ के एक अणु में मौजूद सभी परमाणुओं के परमाणु द्रव्यमानों के योग को क्या कहते हैं? एक अणु में मौजूद सभी परमाणुओं के परमाणु द्रव्यमानों के योग को क्या कहते हैं? अगला आपका समय शुरू होता है अब। समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है आणविक द्रव्यमान। जी हाँ, आणविक द्रव्यमान कहते हैं। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सदस्यता पाने के लिए न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? राज्यसभा के सदस्यता पाने के लिए न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? आपका समय शुरू होता है अब। समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है 30 वर्ष। जी हाँ, राज्यसभा की सदस्यता पाने के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष होनी चाहिए। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, हेलिटोसिस को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? हेलिटोसिस को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? आपका समय शुरू होता है अब। टाइम अप दोस्तों। सही उत्तर है सांस की दुर्गंध। जी हाँ, हेलिटोसिस शब्द जो है वो सांस की दुर्गंध से संबंधित है। अगला प्रश्न है, बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी को क्या कहा जाता है? बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी को क्या कहा जाता है? आपका समय शुरू होता है अब। समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है क्वाशियोरकर। बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाली रोग क्वाशियोरकर है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, टैगोर की पहाड़ी झारखंड के किस राज्य में स्थित है? टैगोर की पहाड़ी झारखंड के किस राज्य में स्थित है? अगला आपका समय शुरू होता है अब। समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है रांची। झारखंड के रांची राज्य में टैगोर की पहाड़ी उपस्थित है। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, दो या अधिक पदार्थों के एक सजातीय मिश्रण को क्या कहा जाता है? दो या अधिक पदार्थों के एक सजातीय मिश्रण को क्या कहा जाता है? आपका समय शुरू होता है अब।
समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है बिलियन। दो या अधिक पदार्थों के एक सजातीय मिश्रण को बिलियन कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है ड्यूटेरियम की द्रव्यमान संख्या कितनी है? ड्यूटेरियम की द्रव्यमान संख्या कितनी है? आपका समय शुरू होता है अब। समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है 2। ड्यूटेरियम की द्रव्यमान संख्या 2 है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है हिमबरी 9 एक जापानी क्या है? हिमबरी 9 एक जापानी क्या है? आपको बताना है। आपका समय शुरू होता है अब। समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है मौसमी उपग्रह। हिमबरी 9 एक जापानी मौसमी उपग्रह है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है ब्लीचिंग पाउडर की प्रकृति क्या है? आपको बताना है ब्लीचिंग पाउडर की प्रकृति क्या है? आपका समय शुरू होता है अब। समय समाप्त दोस्तों। सही उत्तर है ऑक्सीकारक अभिकारक। जी हाँ, ब्लीचिंग पाउडर की प्रकृति ऑक्सीकारक अभिकारक है। धन्यवाद दोस्तों। ये सारा क्वेश्चन रेलवे के रिसेंट एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, जो आने वाले एग्ज़ाम के लिए बेहद इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। और वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक का बटन ज़रूर दबा दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्त के साथ वीडियो ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।